हार्ट मर्मर्स के बारे में बात कर लेते हैं, बिल्कुल एग्जाम फोकस्ड। डिटेल में नहीं जाएंगे, डिटेल में किसी और वीडियो में जाएंगे। अभी सिर्फ ऐसे याद करते हैं कि इस वीडियो के एंड तक आपको मर्मर्स हमेशा के लिए याद हो जाएं, ठीक है। तो 4 वैल्व्स हैं हार्ट में, 2 राइट साइडेड 2 लेफ्ट साइडेड। राइट साइडेड में कौन कौन सी है आपकी? ट्राइकस्पिड एंड पल्मोनरी। लेफ्ट साइड में माइट्रल एंड एओर्टिक। अब जो पल्मोनरी वाल्व है और एओर्टिक वाल्व है, इनमें अगर स्टीनोसिस होगा तो देयर विल बी अ सिस्टोलिक मर्मर, और अगर रिगर्जिटेशन होगा तो देयर विल बी अ डायस्टोलिक मर्मर। याद कैसे रखें? पल्मोनरी वाल्व से ब्लड इजेक्ट आउट हो रहा है इनटू द लंग्स, और एओर्टिक वाल्व से ब्लड इजेक्ट आउट हो रहा है इनटू द रेस्ट ऑफ द बॉडी। तो सिस्टोलिक मर्मर विल बी एन इजेक्शन सिस्टोलिक मर्मर, और अगर रिगर्जिटेशन है तो डायस्टोलिक मर्मर होगा, एंड दैट विल बी एन अर्ली डायस्टोलिक मर्मर। तो दोनों वाल्व्स में बिल्कुल सेम है, पल्मोनरी एंड एओर्टिक। अगर स्टेनोसिस है तो इजेक्शन सिस्टोलिक मर्मर, और अगर रिगर्जिटेशन है तो अर्ली डायस्टोलिक मर्मर। अगर ये याद हो गया तो जो बची हुई वाल्व्स हैं उसका बहुत ईजी है, इसका बिल्कुल ऑपोजिट कर दीजिए। तो ट्राइकस्पिड और माइट्रल वाल्व बची हैं, उसमें क्या होगा कि उसमें स्टीनोसिस में, ट्राइकस्पिड एंड माइट्रल स्टीनोसिस में देयर विल बी अ डायस्टोलिक मर्मर, विच विल बी अ मिड डायस्टोलिक मर्मर, और रिगर्जिटेशन में देयर विल बी अ सिस्टोलिक मर्मर, ठीक है। नीचे वाली वाल्व्स में सिस्टोलिक में, स्टीनोसिस में सिस्टोलिक मर्मर है, रिगर्जिटेशन में डायस्टोलिक मर्मर है, और जो एवी वाल्व्स हैं, जो ट्राइकस्पिड और माइट्रल वाल्व है, उसमें उल्टा है। उसमें स्टीनोसिस में डायस्टोलिक मर्मर है विच इज़ अ मिड डायस्टोलिक मर्मर, और रिगर्जिटेशन में सिस्टोलिक मर्मर है विच इज़ अ पैन सिस्टोलिक मर्मर। अगर कुछ समझ ना आया हो तो नीचे कमेंट कर दीजिएगा, आई विल एक्सप्लेन अगेन। थैंक यू।